माय डियर फ्रेंड, बापी काफ एक्सपेक्ट्रोंट 115 ml। आप देखो अल्फिया ओरिजिनल मेडिसिन फॉर एक्सुअल एंड क्रोनिक कफ एंड कोल्ड के लिए। सो दोस्तों, ये देखो बापी कफ सिरप आपको सबसे किड्स एंड चाइल्ड के लिए सबसे बेहतरीन बापी कफ। ये होम्योपैथी हनीमैन जो फार्मूला बनाया था उसी फार्मूला से रिलेटेड करके ये बापी कफ सिरप निकला होम्योपैथी में। तो आपको एक कप एक्सपेक्टेंट चाहिए। चाइल्ड 1 साल का 6 महीने का बच्चा को, कोई भी बच्चा अगर खांसी में नींद नहीं हो रहा है और चिल्लाते रहा तो उन्हीं के लिए ये बापी कफ सिरप आप ले लो। बाजार में कोई भी होम्योपैथी दुकान में कि एलोपैथी दुकान में आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों, ज़्यादा जानकारी के लिए मैं बताऊंगा, इसका साथ में लिख के देता हूँ, वो देखो और दिन में 3 टाइम 5 ml करके आप खिलाओ। आपका खांसी को जड़ से ठीक कर देगा। आपको ड्राई का, कोई भी हुफिंग का, कोई भी बैक्टीरिया जनित का इन्फेक्शन, क्रोनिक का सारे ठीक है। सो दोस्तों, थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।